प्रणाम मित्रों। अपना रेलवे ग्रुप डी का पार्ट तृतीय चल रहा है। इससे पहले अपन ने पार्ट 1 और पार्ट 2 पढ़ा। उसमें अपन ने देश के प्रमुख राज्यपाल, मुख्यमंत्री देखे और पार्टी अध्यक्ष हैं, प्रमुख पार्टियों के अध्यक्ष देखे थे। आज अपन बात करेंगे पार्ट तीसरे में रेलवे का जो ग्रुप डी पार्ट थर्ड है। इसमें देखिए कौन क्या से संबंधित है ये देखेंगे क्वेश्चन। ये अभी अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, थल सेनाध्यक्ष विपिन रावत, वायु सेनाध्यक्ष वीरेंद्र सिंह, नौसेनाध्यक्ष सुनील लांबा, सभापति राज्य सभा वेंकैया नायडू, उप सभापति हरिवंश नारायण सिंह, राज्यसभा में सदन का नेता अरुण जेटली, राज्यसभा में जो विपक्ष का नेता है, विपक्ष का नेता ये देखिए, ये तो सदन का नेता है अरुण जेटली और ये विपक्ष का नेता है ये गुलाम नबी आजाद, लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन और उपाध्यक्ष है पी थम्बी दुरे, और सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है वर्तमान में ये है दीपक मिश्रा, और आरबीआई के गवर्नर है उर्जित पटेल, और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ये वर्तमान में है राजीव महर्षि। इसके बाद में अपन बात करेंगे महान्यायवादी हैं के वेणुगोपाल, और सॉलिसिटर जनरल हैं ये है रंजीत कुमार, और मुख्य चुनाव आयुक्त हैं ओम प्रकाश, और निर्वाचन जो आयोग के जो सदस्य हैं उनमें देखिए अशोक लवासा और सुनील अरोड़ा, प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव नरपेंद्र मिश्र, प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ये हैं अजीत डोभाल, मुख्य आर्थिक सलाहकार अरविंद सुब्रमण्यम, नीति आयोग के अध्यक्ष हैं ये है नरेंद्र मोदी, नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार, नीति आयोग के सीईओ ये हैं अमिताभ कांत, मुख्य सतर्कता आयुक्त ये है केवी चौधरी, और आपके मुख्य चुनाव आयुक्त ये है आर के माथुर, और यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष हैं डेविड आर सिंगली, और कर्मचारी चयन आयोग के जो अध्यक्ष हैं ये है असीम खुराना। नेक्स्ट अपन बात करें राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग है इस राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के जो अध्यक्ष हैं वी ऐश्वर्या, और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के जो अध्यक्ष हैं ये है सैयद गफूर उल हसन रिजवी, और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एससी अनुसूचित जाति आयोग के जो अध्यक्ष हैं रामशंकर कठेरिया, और राष्ट्रीय एसटी यानी अनुसूचित जनजाति आयोग के जो अध्यक्ष हैं नंद कुमार साई, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं एचएल दत्तू, राष्ट्रीय न्यायिक वेतन आयोग के जो अध्यक्ष हैं आपके ये है जेपी वेंकटरमा रेड्डी, और 15वां वित्त आयोग है इनके जो है अध्यक्ष एम के सिंह, और आपका राष्ट्रीय महिला आयोग की जो अध्यक्ष हैं ये है रेशा शर्मा, और राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण इसके जो अध्यक्ष हैं ये है नारायण कक्कड़, और राष्ट्रीय सफाई आयोग इसके जो अध्यक्ष हैं ये मनहर बालजी भाई। तो इसके अंदर देखिए कौन कौन से क्वेश्चन हैं जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। ये तो आपको पता है साहब, ये भी पता है, ये भी पता है, ये भी पता है, ये तीनों ध्यान में रखना है। थल सेना, वायुसेना, नौसेना अध्यक्ष। इसके बाद में सभापति राज्यसभा, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, और उप सभापति अभी चुने गए हैं, ये निर्वाचन हुआ है अभी इनका। इससे पहले केवी पीजे कुरियन थे, इससे पहले पीजे कुरियन थे, अब वर्तमान में हरिवंश नारायण है। तो ये क्वेश्चन भी अच्छा बनता है हरिवंश नारायण वाला, क्योंकि इससे पहले पीजे कुरियन थे। सभा का नेता, विपक्ष नेता, कोई विशेष बात नहीं। लोकसभा अध्यक्ष ध्यान में रखना है सुमित्रा महाजन, अच्छा क्वेश्चन बनता है। उपाध्यक्ष ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है। आरबीआई के गवर्नर बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, और नियंत्रक महालेखा परीक्षक ये भी अच्छा क्वेश्चन बनता है। महान्यायवादी ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। सॉलिसिटर जनरल वाला कुछ विशेष बात नहीं है। मुख्य चुनाव आयुक्त अच्छा क्वेश्चन है ये भी। प्रधान सचिव प्रधानमंत्री के ये भी अच्छा क्वेश्चन है, और प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार समिति के जो प्रमुख है ये है अजीत डोभाल, ये भी अच्छा एक क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट है नीति आयोग। नीति आयोग के तीनों क्वेश्चन अच्छे बनते हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सीईओ। नेक्स्ट अपन बात करते हैं सूचना आयुक्त, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बनता है। यूपीएससी ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन रहा है साहब। अन्य पिछड़ा अल्पसंख्यक एससी एसटी कोई विशेष बात नहीं है। मानवाधिकार आयोग बहुत बढ़िया क्वेश्चन बन रहा है, मानवाधिकार। और 15वां वित्त आयोग ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन रहा है।
और सब राष्ट्रीय महिला आयोग है, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन रहा है। तो इसमें से देखिए कौन क्या, में आपको याद क्या करना है। एक तो तीनों सेनाओं के अध्यक्ष है, थल सेना, वायुसेना, नौसेना, इनका नाम, और सभापति है राज्यसभा का, इनका नाम, उपसभापति इनका नाम, क्योंकि उपसभापति इसी महीने में चुना गया है, आपका जो सितंबर है इसी में ही चुना गया है, ध्यान में रखना इसको। इसके बाद में लोकसभा अध्यक्ष है, उपाध्यक्ष है, और सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश है मुख्य, ये आरबीआई का गवर्नर है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, महान्यायवादी है, मुख्य चुनाव आयुक्त है, प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव, सुरक्षा सलाहकार, नीति आयोग के तीनों चीजें, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सीईओ, और सूचना आयुक्त और यूपीएससी का अध्यक्ष, और आपका राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष, और 15वां वित्त आयोग का अध्यक्ष, और राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष है। ये मुख्यतः आपको ध्यान में रखना है। जो रेड मार्किंग कर रखी है इनको आपको विशेष तरह से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं। देखिए ये कुछ संस्थान है जिनके निदेशकों और महानिदेशकों की अपन बात करेंगे। इनमें से क्वेश्चन है, ये पूछे जाते हैं सब एग्जाम में, और आने वाला जो आपका रेलवे का एग्जाम है उसके लिए भी ये है, आपके लिए सहायक सिद्ध होंगे। आज यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे मित्रों। देखिए राष्ट्रीय जांच एजेंसी जिसे एनआईए कहा जाता है, इसके जो निदेशक हैं ये हैं जोगेश चंद्र मोदी, और केंद्रीय जांच ब्यूरो जिसे सीबीआई कहते हैं, इनका महानिदेशक है आलोक वर्मा, और रिसर्च एंड एनालिसिस ये है रो, इनका जो है ये है अनिल दशमाना, और सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी इसका है राजीव जैन, सीमा संगठन इसका है संजीव कुमार श्रीवास्तव, और सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी इनका है रजनीकांत मिश्रा, और सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ इसका जो महानिदेशक है यह के शर्मा, और केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स यानी आपकी सीआरपीएफ अपन बोलते हैं, राजीव राय भटनागर, आईटीबीपी इंडियन तिब्बत सीमा पुलिस ये है आर के पचनंदा, और एनसीसी नेशनल क्रेडिट कोर ये है बीएस सहरावत, भारतीय तट रक्षक बल ये है आईसीजी राजेंद्र सिंह, और सीआईएसएफ केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ये है ओपी सिंह, एनएसजी आपका नेशनल सुरक्षा जो गार्ड हैं सुदीप लखटकिया, इसरो ये आपका विज्ञान से संबंधित हो गया, भारतीय विज्ञान अनुसंधान संस्थान है, के शिवान भारतीय विज्ञान केंद्रीय अनुसंधान संस्थान, ये इसरो के संदर्भ में अपन बात करें तो आपका हो गया के शिवान, और विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये हो गया इसका एस सोमनाथ, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ इसका है एस क्रिस्टोफर, नेक्स्ट है रेलवे बोर्ड इसका है अश्विनी लोहानी, अपन रेलवे का एग्जाम दे रहे हैं सब, रेलवे बोर्ड का है अश्विनी लोहानी निदेशक, और परमाणु ऊर्जा आयोग इसका है आपका शेखर बसु। नेक्स्ट अपन बात करें तो देखेंगे रेलवे फेडरेशन इंडिया, रेलवे फेडरेशन इंडिया, और इसका जो आपका है ये है रेलवे ऑफ इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, इसको अपन इंग्लिश में बोलेंगे फिक्की, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राशेष शाह इसका महानिदेशक है, नेशनल एड्स रिसर्च इंस्टीट्यूट NARI इसका है सारिमन पांडा, और भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई कहते हैं इसे, इसका है RS शर्मा, साहित्य अकादमी इसका जो अध्यक्ष है मुख्य ये है आपका चंद्रशेखर, केंद्रीय सेंसर बोर्ड इसका है आपका प्रसून जोशी, भारतीय इतिहास संस्थान, भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद इसका है अरविंद पे जमशेखर, अरविंद पे जमशेखर है यह इसका प्रमुख है। नेक्स्ट अपन बात करेंगे तो देखिए आपका दोबारा से देखिए कौन कौन से क्वेश्चन हैं, ये यहाँ पर अच्छे बन रहे हैं, इस ये विशेष बात नहीं, केंद्रीय जांच ब्यूरो का आपको ध्यान में रखना है आलोक वर्मा।
रो का ध्यान में रखना है मित्रों। आईबी का कोई विशेष बात नहीं है। सीमा संगठन बल कोई विशेष बात नहीं है। बीएसएफ का ध्यान में रखना है मित्रों। सीमा सुरक्षा बल के शर्मा। सीआरपीएफ है, इसका भी कोई विशेष बात नहीं है। आईटीबीपी एनसीसी का ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है आपका एनएसजी सीआईएसएफ, कोई विशेष बात नहीं है। ये देखना आपका इसरो है, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है आपका विसरो का ध्यान में रखना है साहब, इसरो का ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अपन देखें डीआरडीओ है, इसका ध्यान में रखना है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन एस क्रिस्टोफर है। रेलवे बोर्ड है, इसका ध्यान में रखना है आपको। नेक्स्ट अपन बात करें परमाणु ऊर्जा आयोग है, ये ध्यान में रखना है। फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री यानी फिक्की, इसका ध्यान में रखना है। ये एड्स वाला कोई विशेष बात नहीं है। ट्राई है, इसका आपको ध्यान में रखना है। साहित्य अकादमी, इसका ध्यान में रखना है। केंद्रीय सेंसर बोर्ड, इसका भी ध्यान में रखना है। और भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद, इसका भी ध्यान में रखना है। इसका तो कोई विशेष बात नहीं है, अनुसंधान परिषद का कोई विशेष बात नहीं। सेंसर बोर्ड तक ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं। देखिए यहाँ पर केंद्रीय जांच ब्यूरो का है आलोक वर्मा। रिसर्च एंड एनालिसिस रो, इसका है अनिल धसमाना। वैसे इंपोर्टेंट सारे बनते हैं, लेकिन इनमें से भी जो मुख्य मुख्य कौन कौन से जिसको अपन को याद करने साहब रटना ही रटना है इनको, तो आपका सीबीआई है और रो है। इसके बाद में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का है। इसके बाद में एनसीसी का है, नेशनल कैडेट कोर। बीएस सहरावत ध्यान में रखना है। इसरो का इंपोर्टेंट है के सिवान, ध्यान में रखना है। डीआरडीओ का ध्यान में रखना है। एस क्रिस्टोफर दास। रेलवे बोर्ड का ध्यान में रखना है। अश्विनी लोहानी। परमाणु ऊर्जा आयोग का ध्यान में रखना है। शेखर बसु। फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री यानी फिक्की का ध्यान में रखना है। राजेश शाह और भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई, इसका ध्यान में रखना है। आर एस शर्मा। साहित्य अकादमी चंद्रशेखर, इसका ध्यान में रखना है। केंद्रीय सेंसर बोर्ड प्रसून जोशी, इसका ध्यान में रखना है। तो ये मित्रों ये बात थी आपके प्रमुख जो संस्थान थे, इसके निदेशक और महानिदेशक। इनमें से एक क्वेश्चन 101% पूछा जाएगा साहब, ये ध्यान में रखना। तमाम चीजों को रटना है, जो रेड मार्किंग कर रखी है उनको उनके ऊपर प्रमुख आपको फोकस करना है। इसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो में